स्टेपलर यहाँ से हमने चिपकाया है। हाँ तो फ्रेंड्स, तो हम इसको ऐसे अटैच करेंगे और फिर पैरोट बनेगा। ब्यूटीफुल बर्ड। सो फ्रेंड्स, ये बर्ड पूरी तरह से प्लास्टिक की बोतल से बनाया है और ये उसके कुछ बॉडी पार्ट्स है। ये उसके पैर है। उसके दो पैर है। अभी हम उसकी बॉडी पार्ट स्टिक कर देंगे।